हाय फ्रेंड्स गुड इवनिंग। आज हूँ शुक्रवार संध्या। आज संध्या समय देश राज्यर अनेक बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आसी तेज आसतु नजर पकाइबा आज संध्यार आसीथिबा समस्त बड़ खबर गुड़िक कौन रही। डेली डेली यही नुआ नुआ अपडेट पाइबा आम चैनल को सब्सक्राइब करनी पाखे बेल आइकन प्रेस कर दिंतु जहाँफल आमर जब भी नुआ नुआ वीडियो आसो आप सर्वप्रथमे देखिपारे। नंबर 1 सबुठार बड़ खबर बातिल है जुक्त 2 परीक्षा। कोरोना काल में बातिल है जुक्त 2 परीक्षा। जुक्त 2 परीक्षा को बातिल करिसेंती राज्य सरकार। ए नहीं आज मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक घोषणा करिसेंती। तेबे मुख्यमंत्री कहिसेंती आग जीवन आउ सब पछ। जीवन सुरक्षित रहिले आग को सब किछि करि हबो। आमे पिलामानकर स्वास्थ्य को आग प्राथमिकता देउछु। तेबे किभଳି मूल्यांकन करा जिवो ए नहीं सीएचएसई को निर्देश दिया जाइछे। निर्धारित समय रे मूल्यांकन करने को मुख्यमंत्री निर्देश देइछन्ती। मूल्यांकन पर जो छात्र छात्री माने असंतुष्ट हेबे सेमाने परवर्ती समय रे स्थिति स्वाभाविक हैला परे असंतुष्ट छात्र छात्री माने परीक्षा दे पारिबे। नंबर 1 15% फी छाड़ करेंगे घरोई स्कूल। जारी है विज्ञप्ति। घरोई स्कूल रे पिला मानंको पाठ पढ़ाउथिबा अभिभावक मानंको मिलिला आश्वस्ति। घरोई स्कूल 15% फी छाड़ करेंगे। ए नहीं स्कूल और गणशिक्षा विभाग पक्षरु जारी होइछि विज्ञप्ति। कोरोना बेले घरे स्कूल फी छाड़ करने को नहीं सुप्रीमकोर्ट को राय पर विभाग पक्षरु एही विज्ञप्ति प्रकाश पाइछि। राज्य रे जो विद्यालय गुड़िक सरकार सहित एमएयू स्वाक्षरित करिथिबे सेमाने फी परिवर्तन करिवे नाही, किंतु जो स्कूल गुड़िक एमएयू स्वाक्षरित करि नथिबे सेमाने 15% फी छाड़ करिवे बोली हाईकोर्ट राय दैछन्ती। नंबर 2 स्कूल पाठ्यक्रम रे वृक्षरोपण बाध्यतामूलक करा जाऊ उठिला दाबी। मनीषर जीवन धारण पई शुद्ध अम्लजान केते गुरुत्वपूर्ण ताहा आमको यही कोरोना शिक्षा दे सारिछि। कोरोना रे पीड़ित होई हजार हजार गुरुतर रोगी किपरि अम्लजान न पाई प्राण हराइले यह पूरा मनीष समाज देखि सारिछि। शिशुटी को आरंभरू ए संपर्क में शिक्षा दिगले से गछ लगाइबा सहित यार जत्न नेब। तेणु स्कूल पाठ्यक्रम रे वृक्षरोपण को बाध्यतामूलक करा जाऊ बोली परिवेशविद और बुद्धिजीवी महल रे एबे मत प्रकाश पाइछि। नंबर 3 7 ରୁ 8 दिन मध्य ओडिशा छुईब मौसुमी वायु। 10 तारिख में बंगोपसागर रे लघुचाप। केरल रे एबे पाद थापिछि दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु। दक्षिण केरल रे मौसुमी वायु प्रवेश करथिले मध्य वर्षार परिमाण अपेक्षाकृत कम रही। तेबे ओडिशा पाई भल खबर है कि एथर मौसुमी ओडिशा को डेरी करबनी। स्वाभाविक समय रे किंबा सामान्य आगुआ आसीपारे मौसुमी वायु। आगामी 7 ରୁ 8 दिन मध्य ओडिशा छुईब मौसुमी अर्थात रज पूर्वर दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु ओडिशा रे पहुंचवा संभावना रही। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर रे 10 तारिख बेलू एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइपारे। यह घनीभूत हेब एवं यह ओडिशा रे मौसुमी वर्षा कराइबार संभावना रही। 10 किंबा 12 तारिख भितर ओडिशा रे मौसुमी वायु प्रवेश करिब। नंबर 4 कईंछ चोरा चालाण बेले धरिला वन विभाग। 150 ରୁ अधिक कईंछ उद्धार। लॉकडाउन चली राज्य में कईंछ बेपार चली। मालकानगिरी जिला कालीमेला वन विभाग पक्षर कईंछ चोरा चालाण राकेटर पर्दाफाश करा जाइछि। चढ़ाऊ समय रे चालाणकारी 150टी जीवंत कईंछ उद्धार करा जाइथिबा बेले 2 जनकर बाइक जबत करा जाइछि। आंध्र जंगलरू कईंछ आनी कालीमेला पंचायत रे एही कईंछ गुडी को बिकिबा पई चलीथिला योजना। वन विभाग चढ़ाऊ करिछि। नंबर 5 केन्द्रापड़ा जिलापाल को हाईकोर्ट को निर्देश। बेआईन चिंगुड़ी घेरी हेब उच्छेद। बेआईन चुंगुड़ी घेरी जोगु भितरकनिका जैव विविधता उपरे विपद रही। यही चुंगुड़ी घेरी उच्छेद पई हाईकोर्ट स्पष्ट निर्देश देइचंती। प्रतिवर्ष जिला प्रशासन और वन विभाग पक्षर चुंगुड़ी घेरी उच्छेद करा जाउथिबा नै कोर्ट रे तथ्य दिया जाउछि। एबे केन्द्रापड़ा जिले में थिबा समस्त चुंगुड़ी घेरी को सैटेलाइट माध्यम रे चिन्हट करने सहित कार्यानुष्ठान नेबा को केन्द्रापड़ा जिलापाल को निर्देश दिया जाइछि। नंबर 6 आज पुणी बढ़िला पेट्रोल और डीजेल दर। कोरोना महामारी भितर एबे माड़ी चली पेट्रोल दर रेकर्ड पर रेकर्ड भांगुची। 2 दिन पर आज पुणी तेल दर वृद्धि घटी। तेबे आज पेट्रोल लिटर उपरे 27 पैसा और डीजेल लिटर पिछा 28 पैसा वृद्धि घटी। तेबे राजस्थान गांगनगर में देश में सर्वाधिक रही पेट्रोल दर। सेठारे 105 टंका 80 पैसा रही। ओडिशार मालकानगिरी जिले में पेट्रोल दर 100 पार करिछि।
नंबर 7 लगातार षष्ठ थर पर सुध हार अपरिवर्तित रखिला आरबीआई। लगातार षष्ठ थर पर रेपो और सर्विस रेपो रेट को अपरिवर्तित रखिछि भारतीय रिजर्व बैंक। जून और एप्रिल त्रैमासिक समीक्षा पर रेपो रेट 4% और रिजर्व रेपो रेट को 3.35% अपरिवर्तित रखिछि आरबीआई। एने सांबादिक सम्मेलन में सूचना देइचंती आरबीआई गवर्नर शशिकांत दास। नंबर 8 अधिक संक्रमित बाहरुथिबा 5 जिले में कोविड बेड संख्या वृद्धि कराजिबो। राज्य में कोरोना संक्रमण कमिथिले मध्य एबे भी विपद टळिनी। आगको कोरोना स्थिति को लक्ष्य करी 5 जिले में कोविड बेड संख्या वृद्धि को अनुमोदन करिसंती मुख्यमंत्री। अधिक पॉजिटिव बाहरुथिबा खोर्धा, अनुगुल, कटक, सुंदरगढ़ और ढेंकानाल जिले में बेड ठारू आरंभ करी आईसीयू संख्या वृद्धि कराजिबो। अनुगुल रे 120 बेड, कटक रे 177 बेड, खोर्धा रे 340 बेड, सुंदरगढ़ रे 150 और ढेंकानाल रे 100टी शଯ୍ୟା बढ़ाजिबो। नंबर 9 आज महाराष्ट्र में हटिला कटकणा। कोरोना संक्रमण एवं पूर्व अपेक्षा कमिथिले मध्य सर्वाधिक कोरोना प्रभावित राष्ट्र महाराष्ट्र में एवं धीरे धीरे लॉकडाउन उठिबा निष्पत्ति नेइचंती महाराष्ट्र मुख्यमंत्री। राज्य में 5टी पर्यायर अनलॉक कराजिबो। आज महाराष्ट्रर 18 जिले में कटकणा को प्रत्याहार करा जायछि। एही 18 जिले में एवं संक्रमण 5% रही। नंबर 10 वैक्सीन सर्टिफिकेट दियो बाहा हुआ मध्य प्रदेश सरकार। मध्य प्रदेश रे लॉकडाउन जारी रही बह अनुमति मिली। एपटे बालाघाट प्रशासन पक्षर एक नुआ निर्देशनामा जारी कर विवाहित दंपति को एवं टीकाकरण प्रमाणपत्र देवा बाध्यतामूलक कर उभय पुओ एवं झील टीका नहीं प्रमाणपत्र देखला परे ही विवाह अनुमति मिलिबो। नंबर 12 बाबा रामदेवଙ୍କ ଉପରେ कटकणा लागू हेबो नाही। बाबा रामदेवଙ୍କ ଉପରେ कटकणा लागू करा जाई परिबो नाही। बाक स्वाधीनता आईन अनुसार से तांकर मत व्यक्त करिसंती बोली गुरुवार दिन दिल्ली हाईकोर्ट राय देइचंती। नंबर 13 गूगल विरोध में आईनगत कार्यानुष्ठान ग्रहण करिवे कर्नाटक सरकार। गुरुवार दिन कर्नाटक सरकार कहते जे गूगल सर्च बेले कन्नड़ को भारतर सबुठार खराब भाषा भाव में दर्शाइबा परे गूगल विरोध में आईनगत कार्यानुष्ठान ग्रहण करेंगे सरकार। यह अत्यंत निंदनीय विषय। जदि गूगल किंबा अन्य कहीं कन्नड़ भाषा को अवमानित करती किंबा कन्नड़ को अपमानित करती सेमानक विरोध में उपयुक्त कार्यानुष्ठान ग्रहण कराजिबो। नंबर 14 हॉकी प्रेमी मानक पई खुशी खबर। ओडिशा तथा अगणित हॉकी प्रेमी मानक पई खुशी खबर। खूब शीघ्र डिज्नी हॉटस्टार भली ओटीटी प्लाटफर्म रे रिलीज हेबाकु जाउचे डॉक्यूमेंटरी चलचित्र द माउंटेन हॉकी। 2018 रे ओडिशा रे आयोजित होइथिबा हॉकी विश्वकप पर फिल्म निर्माता एक फिल्म प्रस्तुत करिया पई योजना करथिले। जड़े व्यक्ति पहाड़ उपरे 400 ऊर्ध्व झील को किभली हॉकी शिखाउचंती एहारी उपरे आधारित होइछि एही चलचित्र। सबुठार बड़ कथा हेउछि कि यह हॉटस्टार रे मुक्तिलाभ करबाकू जाउछि। नंबर 15 एणिकी राजधानी रे दिया जाई पारे कोविशील्ड टीका। राजधानी भुवनेश्वर रे द्वितीय डोज टीकार घोर अभाव देखा देइछि। लोके मे प्रथम सप्ताह रे टीकार प्रथम डोज नहीं एबे द्वितीय डोज को अनाई बसिचंती। कोविन पोर्टाल रे शॉर्ट बुकिंग करने संभव हेउनी। तेणु 18 ରୁ 44 वर्ष बयसर टीकाकरण एक प्रकार ठप। नंबर 16 आज राज्य में 39 जनकर मृत्यु। राज्य में कोरोना मृत्यु कमुनी। यह सहित राज्य में कोरोना आक्रांतों संख्या कमी। आज राज्य में 7729 जन नुआ आक्रांत चिन्हट होती। आज राज्य में 68,600 नमूना परीक्षा कर मध्यरु 7,729 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होती। तेबे राज्य में 24 घंटा मध्य 39 जनकर मृत्यु घटी। नंबर 17 देश में कमुचे एवं धीरे धीरे कोरोना आक्रांतों संख्या। 24 घंटा मध्य सारा देश 1,32,364 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होती। तेबे ए समय 20,75,000 कोविड टेस्ट करा जाइछि। देश में क्रमागत 11 दिन हेब 10% तलक आसी पॉजिटिव हार। देश में आज 2,713 जन कोरोना आक्रांतों जीवन जाइछि। मोट कोरोना जनित मृत्यु संख्या एवं 3,30,702 रे पहुँचला।
नंबर 18 एशियार सबुठारु बड़ बस्ती कोरोना मुक्त। एशियार सबुठारु बड़ बस्ती एबे कोरोना मुक्त। मुंबई रे थिबा धरावी बस्ती बासिंदा कोरोना को मात देबार समर्थ होइचंती। प्रशासनर योजनाबद्ध प्रयास और बस्ती बासिंदा सहयोगरू यह संभव हो पारिछि। तेबे दिने कोरोना हॉटस्पॉट पालटिथिबा धरावी बस्ती एबे 3 दिन हेब मात्र जणे कोरोना आक्रांत चिन्हट होइछंती।